ब्रेक पर ओडिसा प्राइम बुलेटिन को पुनि थरे स्वागत आसवा परवर्ती खबर को 3 दिन रे हटी छि पंचायत प्रतिनिधि को अमरण अनशन जिला प्रकल्प निर्देशक प्रतिश्रुति पर अनशन रु सरपंच समिति सभ्य उठि छथि पंचायत रे समस्त कार्य सरपंच समिति सभ्य सभी मानक सहमति रे कराजियो बोली जिला निर्देशक स ब्लॉक वीडियो प्रतिश्रुति दे छथि हम गांव विकास गोपबंधु ग्रामीण योजना सहित पंचायत रे समस्त कार्य पंचायत रे प्रतिनिधि मानक तत्वावधान रे कराजियो जदि आगामी दिन रे प्रतिश्रुति पालन करा न जाय पंचायत रे प्रतिनिधि माने आंदोलन को जोरदार करबा स राजरास्ता को लेबे बोली चेतावनी दे छथि ସବୁ ସମନ୍ୱୟ ରକ୍ଷା କରିକି ସବୁ କାର୍ଯ୍ୟ ଗୁଡ଼ାକ କରିଗଲେ ଆମ ଏରିଆର ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହେବ ଜିଲ୍ଲାର ବିକାଶମୂଳକ କାର୍ଯ୍ୟକୁ ଆମେ ସମସ୍ତେ କରିପାରିବୁ ସହମତି ଦରକାର ଆଉ ମାର୍ଗଦର୍ଶିକା ସବୁଥିରେ ମାର୍ଗଦର୍ଶିକା ଏଇଟା ଆମେ ଯାହା ମୁଁ ଶୁଣିଲି ଆଜି ମୁଁ ତ ଡିଟେଲ ଜାଣିନି ଆମେ ଡିଟେଲ ଜାଣିଲା ପରେ ଯାହା କିଛି ଆମେ ପଦକ୍ଷେପ ନେବା ଏ ଜିନିଷ ହଠାତ୍ କରି ଆମେ କହିଲେ ସେମାନେ ମୁଁ ଶୁଣିଲି ତଥାପି ସେ କେତେ ଶୀଘ୍ର ନେବେ କେତେ ଶୀଘ୍ର ମାନେ ଆମେ ଜିନିଷଟା ଗୋଟେ ଜିନିଷ କ'ଣଟାରେ ସହଯୋଗ କରିନାହାନ୍ତି ଆମର ଅନଶନ କରିବାର ଆଭିମୁଖ୍ୟ ଥିଲା ପଞ୍ଚାୟତ ସ୍ତରରେ ତେରସମା ପଞ୍ଚାୟତ ସମିତି ଅଧୀନରେ ସମସ୍ତ ସରକାରୀ ଯୋଜନାକୁ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ କରିବା ପାଇଁ ସରପଞ୍ଚ ଏବଂ ପିଏସ୍ ମେମ୍ବରମାନଙ୍କ ବିନା ପରାମର୍ଶରେ ବିନା କଥାରେ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ବିଡ଼ିଓ ଏକ ମନୋମୁଖୀ ଭାବରେ କରୁଥିବାରୁ ଆମେ ବିଧିବଦ୍ଧ ଭାବରେ ଲିଖିତ ଆକାରରେ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନକୁ ଜଣାଇଲା ପରେ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ ନ ହେବାରୁ ଆମେ ଧାରଣାରେ ବସିଥିଲୁ ଆସିବା ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବରକୁ ଆସୁଛି ନିର୍ବାଚନ ଆଉ ମୋଦିଙ୍କ ଏବେ ମହାଦେବଙ୍କ ଆରାଧନା ଆଜି ଦିନିକିଆ ବାରଣାସୀ ଗସ୍ତରେ ଅଛନ୍ତି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ଏହି ଅବସରରେ ସେ କାଶୀ ବିଶ୍ୱନାଥ ମନ୍ଦିର ଯାଇ ଶିବ ପୂଜା କରିଛନ୍ତି ବେଶ କିଛି ସମୟ ଧରି ଶିବ ମନ୍ଦିରରେ ଗର୍ଭଗୃହରେ ରହି ଶିବ ପୂଜା କରିଛନ୍ତି ମୋଦି ଏହା ସହ ସେ ବିଭିନ୍ନ ଯୋଜନାର ଘୋଷଣା କରିବା ସହ କେତେକ ପ୍ରକଳ୍ପର ଭୂମିପୂଜା ମଧ୍ୟ କରିଛନ୍ତି ଏହି ପ୍ରକଳ୍ପ ପୂରା ହେବା ପରେ ଗଙ୍ଗା କୂଳେ 50 ଫୁଟ ସଡ଼କରେ ବାବା ବିଶ୍ୱନାଥ ମନ୍ଦିର ଯାଇ ପାଇପାରିବେ ଏହା ବ୍ୟତୀତ ଭଲ ଷ୍ଟ୍ରିଟ୍ ଲାଇଟ୍ ସଫାସୁତୁରା ସଡ଼କ ଓ ପାଣିର ବ୍ୟବସ୍ଥା ମଧ୍ୟ କରାଯିବ ଆଜି ମୋଦି ବାରଣାସୀ ସମେତ କାନପୁର ଗାଜିଆବାଦ ଗସ୍ତ କରିବାର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ରହିଛି ବାରଣାସୀରେ ଉଦ୍ବୋଧନ ଦେବା ଅବସରରେ ସେ ମୂଳରୁ ଶିବଙ୍କ ସହ ସେ ସବୁବେଳେ ଯୋଡ଼ା ବୋଲି କହିଛନ୍ତି ଏହି ଅଞ୍ଚଳର ବିକାଶ କଥା ସେ ବହୁ ଆଗରୁ ଚିନ୍ତା କରୁଥିବା ମଧ୍ୟ କହିଛନ୍ତି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି लेकिन लग रहा था कि हाँ कुछ करना चाहिए होना चाहिए लेकिन पता नहीं शायद भोले बाबा ने तय किया होगा बेटे बातें बहुत करते हो आओ इधर करके दिखाओ ये काशी विश्वनाथ महादेव ये भोले बाबा का स्थान करोड़ों करोड़ों देशवासियों की आस्था का स्थान है लोग काशी आते हैं उसका मूल कारण काशी विश्वनाथ महादेव के प्रति अपार श्रद्धा है ଜମ୍ମୁ ବସ୍ଷ୍ଟାଣ୍ଡରେ ବସ୍ ଉପରକୁ ଗ୍ରେନେଡ୍ ମାଡ଼ ଘଟଣାରେ ପଦାକୁ ଆସିଛି ହିଜବୁଲ ମୁଜାହିଦିନ ଆତଙ୍କୀ ସଂଗଠନର ଲିଙ୍କ ପୋଲିସ ଏହି ମାମଲାର ଛାନଭିନ ଜାରି ରଖିଛି ଏହି ମାମଲାରେ ଜଣଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଛି ପ୍ରାୟ 32 ଜଣ ଆହତ ହୋଇଛନ୍ତି ସେମାନେ ଜମ୍ମୁ ମେଡିକାଲ କଲେଜରେ ଭର୍ତ୍ତି ହୋଇ ଚିକିତ୍ସିତ ହେଉଛନ୍ତି ଏ ଘଟଣାରେ ପୋଲିସ ଜଣେ ସନ୍ଦିଗ୍ଧକୁ ଅଟକ ରଖିଛି ତା ନାମ ହେଉଛି ୟାସିନ ଜାବିଦ ଭଟ୍ଟ ବୋଲି ଜଣାପଡ଼ିଛି ସନ୍ଦିଗ୍ଧ ୟାସିନ ଜାବିଦ ଭଟ୍ଟକୁ ପୋଲିସ ନାଗରଟା ଟୋଲା ପ୍ଲାଜା ନିକଟରୁ ଗିରଫ କରିଥିବା କହିଛି ପୋଲିସ ପ୍ରାଥମିକ ତଦନ୍ତରୁ ଜାଣିବାକୁ ପାଇଛି ୟାସିନଙ୍କୁ ଏହି ଗ୍ରେନେଡ୍ରେ ହିଜବୁଲ ଆତଙ୍କୀ ଫାରୁକ ଅହମ୍ମଦ ଭଟ୍ଟ ଦେଇଥିଲେ ସିସିଟିଭି ଫୁଟେଜକୁ ଆଧାର କରି ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷଦର୍ଶୀଙ୍କ ବୟାନକୁ ଆଧାର କରି ଜମ୍ମୁ କାଶ୍ମୀର ପୋଲିସ ତାକୁ ଗିରଫ କରିଥିବା କହିଛି ଜେରାବେଳେ ୟାମିନ ସ୍ୱୀକାର କରିଛି ଯେ ଗ୍ରେନେଡ୍ ହିଜବୁଲ ଆତଙ୍କୀ ଫାରୁକଠାରୁ ମିଳିଥିଲା ଘଟଣାର ମୃତକଙ୍କ ପରିବାରକୁ ସେ 5 ଲକ୍ଷ ଟଙ୍କାରେ ସହାୟତା ରାଶି ଘୋଷଣା କରିଛନ୍ତି ସେପରି ଘଟଣାରେ ପ୍ରତି ଆହତଙ୍କ ପରିବାରକୁ 20,000 ଟଙ୍କା ଅର୍ଥରାଶି ସହାୟତା ପ୍ରଦାନ କରାଯିବ ବୋଲି ରାଜ୍ୟପାଳ ଘୋଷଣା କରିଛନ୍ତି led by SDPO Nagrota and SHO Nagrota which was doing the NACA duty checking at Bun Toll Plaza in Nagrota found this boy who was going out of Jammu he was apprehended and after apprehension was put to sustained questioning in the initial rounds of questioning He has confessed to his crime. His name is Yasir Javed Bhatt. He is son of Javed Ahmed Bhatt,
resident of Khanpura, Dasen. He is also known by the name of Arhan. जम्मू में टेररिस्ट अटैक हुआ है, वो बहुत ही घिनौना और कायरतापूर्ण है और हम इसको निंदा करते हैं। इनोसेंट सिविलियंस के ऊपर हमला किया गया है, जिसकी जान गई है हम उसके परिवार के साथ हैं, उनकी तकलीफ में हैं और जो घायल हैं हम उनके जल्दी स्वस्थ होने की कामना करते हैं और सब तरह की इमदाद उनको देंगे। ये एंटी नेशनल और टेररिस्ट जो लोग हैं ये उनका रिएक्शन है, चूंकि वो बहुत तेजी से लड़ाई हार रहे हैं, ग्रिप अपना खो रहे हैं। गवर्नमेंट हैज़ कम डाउन वेरी हैवीली ऑन सच एलिमेंट्स आफ्टर पुलवामा और सरकार ने तय कर लिया है कि हम इस लड़ाई को किसी भी हद तक ले जाएंगे और इसको टेररिज्म को यहां से खत्म करेंगे। अजवा परवर्ती खबर को अयोध्या मामला आज सुप्रीम कोर्ट सुनानी करी मध्यस्थता पाई निर्देश दी। तीन जनिया मध्यस्थता टीम गठन करी सेमानको नाम घोषणा करिसेंती कोर्ट। अयोध्या मामला रे मध्यस्थी करिवे श्री श्री रविशंकर, जस्टिस इब्राहिम कलिकफुला और श्रीराम पंचु। फैजाबाद में मध्यस्थता करी 4 सप्ताह भितर प्रारंभिक रिपोर्ट दाखल पाई मध्यस्थी को निर्देश देते सुप्रीम कोर्ट। यहाँ 8 सप्ताह भितर चूड़ान्त रिपोर्ट दाखल करेंगे मध्यस्थी। आसंता गोटे सप्ताह भितर मध्यस्थता आरंभ करने सर्वोच्च न्यायालय ने निर्देश देते। राम जन्मभूमि मामलें मध्यस्थता खबर प्रसारण दिग्वे गणमाध्यम उपर रोक लगती कोर्ट। सूचना योग्य गत बुधवार मामलें शुणी कर प्रमुख विचारपति जस्टिस रंजन गोगाई की अध्यक्षत गठित 5 जनिया खंडपीठ राय संरक्षित रखा। मामलें तीन पक्ष को मध्यस्थता ना देवाक कही खंडपीठ। मामला को केवल जमी विवाद नुहे, देशर कोटि कोटि जनता भवावेग दृष्टिकोण विचार कर सुप्रीम कोर्ट। स्ट्रिक्ट कॉन्फिडेंशियलिटी विल बी मेंटेन इन द मीडिएशन, सो एंड वी हैव ऑलरेडी सेड दैट वी विल कोऑपरेट विद द मीडिएशन। देयरफॉर मीडिएशन पैनल हैज बीन कॉन्स्टिट्यूटेड एंड नाउ व्हाटएवर वी हैव टू से वी विल से बिफोर द मीडिएशन पैनल, नॉट आउटसाइड। देखिए, माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने जो भी फैसला सुनाया है उस पर कोई सवाल तो मैं नहीं खड़ा करता, लेकिन कई बार समझौते के प्रयास हो चुके हैं और उस प्रयास का परिणाम नहीं निकल पाया था। हर राम भक्त चाहता है कि रामलला की जन्मभूमि पर भव्य मंदिर का निर्माण हो और वह जल्द से जल्द हो। किसी भी स्तर पर विलंब कोई भी राम भक्त, कोई भी पूज्य साधु संत नहीं चाहते। The take is that it's very interesting to see the way the proceedings unfolded in the Honorable Court today. Of course, we have always requested for direct dialogue with the other party in the title suit, namely the Sunni Central Waqf Board. And therefore, when the Honorable Court mentioned mediation, we were very happy and we accepted it. And when the court said, you please give names, we gave 3 names of 3 retired judges of this Honorable Court for the maintenance of impartiality. But I suppose the court in its wisdom has done whatever it has done, and we must honor the wishes of this honorable court. The court has also said that the mediation panel should provide a report within 4 weeks from the date that it starts. अजवा शेष खबर को आज पर्दा को आसूची बहु प्रतीक्षित फिल्म बदला सिनेमार कहानी बेस दमदार होता बेले एथिरे मुख्य चरित्र रे अभिनय करिसेंती बिग बी अमिताभ बच्चन एवं तापसी पानो। अमिताभ जने पुलिस अफिसर चरित्र रे नजर आसिसेंती। एक मर्डर मिस्ट्री को नै निर्माण होईची ए फिल्म। फिल्म रो निर्देशना दैछेंती सुजय घोष। फिल्मटी को शाहरुख खान को कंपनी रेड चिली एंटरटेनमेंट प्रोड्यूस करिसि। फिल्म रो ट्रेलर अनुजाई प्रथमे घर भितरे एक हत्याकांड होईची जहार इन्वेस्टिगेशन दायित्व अमिताभ को दिया दैछि। किबळी भाबे सेई मर्डर मिस्ट्री को सॉल्व करछेंती ता अति सुंदर भाबे पर्दार देखाइछेंती निर्देशक सुजय घोष। फिल्म रो पाखापाखी बजेट 30 कोटी रखा जाइछि। सूचना मुताबक फिल्म टी को 2200 स्क्रीन रे रिलीज करा जाइछि, तबे प्रथम दिन रे एहा 3-4 कोटी टंका आय करबो बोली आशा करा जाइछि। निर्देशक सुजय को अमिताभ को एहा तृतीय सिनेमा होइतबा बळे बिग बिंग को सह तापसी एहा एबो द्वितीय फिल्म। पूर्वरु फिल्म रो ट्रेलर को दर्शक माने बेस पसंद करिसेंति। ट्रेलर रिलीज हेबा परे मात्र 2 घंटा भितरे एहा को 4 लाख रो अधिक थोर देखा सरिथिला। एहा बहु दिन धरि यूट्यूब रे टॉप ट्रेंड रे रहिथिला। क्या मैं वही छे देख रहा हूं? ओडिशा प्राइम बुलेटिन को इटर खुजु अधिक खबर पाई लॉगिन करंतु हम वेबसाइट www.headlinesodishatv.com रे। आपन माने हम फेसबुक पेज www.facebook.com/headlinesodishatv रे लॉगिन करी अपडेट न्यूज पाई परिबे। राती 9:00 रे छि खबर 9 बुलेटिन को इटर खुजु। नमस्कार।